ये नेस्ट है बर्ड का हमारी रूफ पे, और उसने देखिए एक छोटा सा अंडा दिया है, छोटा सा। आज ही फर्स्ट डे है, मैंने इसको आज ही देखा है, और जैसे जैसे वो आगे होगा मैं आपको अपडेट करती रहेंगी इसके बारे में। वो ऐसा पहले भी कर चुकी है, वो यहाँ पे इस बार इसका ये तीसरा घोंसला है। 2 बार वो बेबी ले जा चुकी है यहाँ से, अब ये थर्ड टाइम है। ये देखिए स्मॉल एग। मैं आपको चिड़िया बर्ड भी दिखाऊंगी जब वो सेगी, जब उसके पास आएगी तो।